हमारी लाइफ में कोई भी चीज़ बिगड़ती है या कोई चीज़ गलत हो जाती है या कोई भी डिजीज़ आता है, जिस समय पे वो बिगड़ने वाली चीज़ होती है उसके लिए जितना टाइम वो कंज्यूम करता है, जितना समय वो कंज्यूम करता है, उतना कई गुना हमें वो ठीक करने में समय लगता है। उसे उतना समय देना बहुत ज़रूरी है। लेकिन हम कुछ बीच में ऐसी उटपटांग चीज़ कर देते हैं और वो चाहते हैं कि तुरंत हो जाए। ऐसा नहीं होगा माय डियर फ्रेंड्स। आपको वो बिगड़ी हुई चीज़ को जितना समय लगा है, जितना गलत वो चीज़ में समय लगा है, उसे 10 गुना आपको ठीक करने में टाइम देना पड़ेगा, समय देना पड़ेगा। एक बंदा ऐसे ही राह से चल रहा था और सडनली उसको ऐसे ही थोड़ा सा खांसी आ गया और वो डॉक्टर के पास चला जाता है और डॉक्टर उसको डायग्नोस करता है कि आपको खांसी हो गया। वो प्रिस्क्रिप्शन लिख के देता है, दवाई देता है, 15 दिन का कोर्स करने बोलता है, 15 डेज तक कोर्स करना है। उसको ये बताता है 15 दिन तक ये गोली खाना है अगर ये डिजीज़ को आपको कवर करना है। तो ये बोलता है ठीक है, बंदा बोलता है कि ठीक है चलो। बंदा घर पे चला जाता है और वो फिर 2 दिन 3 दिन वो दवाई खाता है। 3 दिन में 4 दिन में उसको रिजल्ट आने लग जाता है, उसको अच्छा लगने लगता है। फिर वो 3 दिन के बाद 4 दिन के बाद वो गोली खाना बंद कर देता है और फिर 2-3 महीने के बाद फिर वो उसको फिर से अचानक खांसी होना शुरू हो जाती है। फिर वो डॉक्टर के पास जाता है, डॉक्टर को बताता है कि मैंने लास्ट टाइम आया था, मैंने गोली खाई फिर भी ठीक नहीं हुआ। तो उसने पूछा उस समय पे आपको कितने दिन का मैंने कोर्स दिया था, तो बोल रहा कि 15 दिन का। तो आपने क्या 15 दिन का कोर्स किया? तो बोले नहीं, मैंने नहीं 15 दिन का कोर्स किया। तो कैसे पॉसिबल है? क्योंकि वो समय जो हमें बिगड़ी हुई चीज़ को लगता है वो समय हमें ज़रूरी है। जो ठीक करने के लिए समय लगता है उसे समय देना बहुत ज़रूरी, टाइम देना बहुत ज़रूरी है। सो उसके लिए जो आप समझते कि तुरंत हो, ऐसा नहीं होगा। आपको समय देना पड़ेगा। आपको अगर डिजीज़ हो रहा है, कोई भी चीज़ हो रही है, अगर कुछ नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं तो आपको थोड़ा सा शांत होना पड़ेगा और वो पॉजिटिव में तब्दील होने के लिए उसकी जो रिक्वायरमेंट है वो करनी पड़ेगी। बशर्ते आपको टाइम देना ज़रूरी है, आपको उसको समय देना बहुत ज़रूरी है। थैंक यू सो मच।